জেলা পরিষদের সাধারণ নির্বাচনের ভোট গণনার প্রায় শেষের কাছাকাছি। এই শেষ মুহূর্তে হয়তো এই 18 টাকার জেলা জম্পু জেলা কনস্টিটিউয়েন্সি সমস্ত গণদেবতাদের প্রতি আন্তরিক ধন্যবাদ এবং সব দিক থেকে আমরা ভেবে নিয়েছি যে গত 6 তারিখ নির্বাচনের দিন ছিল এবং ওই নির্বাচনে অর্থাৎ কোল ডেতে সম্পূর্ণভাবে অবাধ ও সুস্থ নির্বাচনের মাধ্যমে নির্বাচন সমাপ্ত হয়েছে এবং আজ 10 তারিখ ভোট গণনার দিন, ফলাফল ঘোষণার দিন। আমি তার জন্য এলাকার সমস্ত আম জনতাকে বিশেষ বিশেষ করে আমার ব্যক্তিগত এবং পার্টির তরফ থেকে আন্তরিক ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আগামী দিন আপনি কিভাবে কাজ করতে চান? আগামী দিন এইটাই যে আমাদের হয়তো এখন আইপিএফ বিজেপি জোট গভর্নমেন্ট আছে,
ঠিক আছে এই বিজেপি আইপিএফটি গভর্নমেন্ট এই তিন বছরে যতটুকু উন্নয়নমূলক থেকে শুরু করে এবং আমাদের দলের যে বিভিন্ন সাংগঠনিক কাজকর্ম এইগুলি আমরা সুস্থ এবং শান্তি শৃঙ্খলার মাধ্যমে আমাদের সংগঠনে হোক উন্নয়নমূলক কাজেই হোক অত্র এলাকাতে অর্থাৎ বিশেষ করে জম্পু জেলা সাব ডিভিশনে আমাদের কাজ ভালো এবং মসৃণ ছিল। আচ্ছা এই যে তিপ্রামথার উত্থান এই সম্বন্ধে আপনি কী বলবেন? তিপ্রামথার উত্থান একটা জিনিস আছে, হয়তো আমি এখন এটা বলাটা যদিও আমার এটা বাস্তব সত্য, কিন্তু আমি যে কথাটা বলবো এইগুলি হয়তো অনেকে অবাস্তব মনে করবে এবং এইটাকে সঠিক মেনে নেবে না। তিপ্রামথার উত্থান একটাই কারণ, যেটা আমাদের যে সমস্ত পাহাড়ি এলাকায় বিভিন্ন ধরনের যে সমস্ত এবং ভূভাগরা বলে যে সমস্ত কী বলে স্বঘোষিত রাজা বলে নিজেকে স্বীকার করে নিয়েছে এইগুলিতে হয়তো এই টিএসপির উত্থান, এটা তিপ্রামথার না, এটা এখন ত্রিপুরাল্যান্ড স্টেট পার্টি। এই উত্থানটা এটাই ধরা যায় যে হয়তো আমাদের 184 জন রাজারাস্তের এই ত্রিপুরা, এতে উনিও তো একজন রাজ পরিবারের এবং সে স্বঘোষিত মহারাজা, এতে হয়তো তার দিক থেকে আকর্ষণ হইতেও পারে, রাজনৈতিক দিক না হয়েও তার পারিবারিক দিক থেকেও সেটা আকর্ষণ হতে পারে, এইটাই তীব্র মাথার। আচ্ছা এই জনরায় কে কে আপনি মাথা ব্যথা নিচ্ছেন? হ্যাঁ অবশ্যই, হয়তো গণতান্ত্রিক রাষ্ট্রে আমরা গণতন্ত্রের প্রতি বিশ্বাসী, আইপিএফটি গণতান্ত্রিক পন্থা পদ্ধতিতে সমস্ত কিছু কাজ করে এবং দীর্ঘ প্রায় 12 বছর ধরে আমাদের যে সমস্ত আন্দোলন এবং এগুলি কিংবা জনগণের যে সমস্ত উন্নয়নমূলক কাজ এই 3 বছরে এটা আমরা বিশেষভাবে গণতান্ত্রিক পন্থা পদ্ধতি কাজ করি এবং এতে আজ গণনার দিন এবং ভোট গণনার যে ঘোষণার দিন এটা আমি এটাই মেনে নেব যে হয়তো আমাদের প্রতি সাধারণ মানুষের যে আকৃষ্ট আছে এইগুলি হয়তো মুখ ফিরেও নিতে পারে, এইগুলিতে আমার কোনো কিছু বিভিন্ন মন্তব্য করা সেটা ঠিক হবে না। আমরা গণতান্ত্রিক উপায়ে যে সমস্ত কাজ করি এটা গণতান্ত্রিক উপায়ে আমরা মাথা পেতে নেব। আগামী দিনে বিজেপি আইপিএফটি আপনাদের জোটটা থাকবে? যুদ্ধধর্ম তো অবশ্যই থাকা দরকার, এটা জোট বলতে যুদ্ধধর্ম বলতে এটা আজকে নির্বাচন করলাম, নির্বাচনে আমরা জিতে পারলাম না জোট ছেড়ে দিলাম, এটা তো আর হয় না, এটা শুধু জোট। আমরা তো এনডিএরও মেম্বার, এনডিএরও মেম্বার এবং নর্থ ইস্টার্ন যে ডেভেলপমেন্ট কমিটি আছে এইখানেরও মেম্বার, এটা একটা জোট ছাড়া প্রশ্নই আসে না। স্যার আরেকটা বিষয় আপনাকে যে কইলেন মুখ ফিরিয়ে নিয়েছে জনতা, কেন এমনটা হয়েছে আপনি কি মনে হয়? আমি তো প্রথমে বললাম এই 3 বছরে হয়তো আমরা ক্ষমতায় আসার পরে আমরা এই ব্লক এলাকায় কিংবা এই সাব ডিভিশন এলাকায় আমরা যে সমস্ত উন্নয়নমূলক কাজ করেছি এটা হয়তো জনগণের খুশি নাও হতে পারে, কিন্তু এমনই একটা বিষয় যেটা এই 3 বছরে এলাকার বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাজেই হোক কিংবা অন্যান্য কাজেই হোক আমরা কোনো দিন যে জনস্বার্থ বিরোধী কাজ আমাদের কোনো দিন সাংগঠনিক দিকেই হোক সরকারিভাবে হোক এইগুলি কোনো দিন হয় না, হয়তো আমার নজরে পড়ে না। আচ্ছা বামেদের ফলাফল সম্বন্ধে কী বলবেন? বামেদের ফলাফল সম্পর্কে এটা আমার বলা উচিত হবে না, যেহেতু তাদের সংগঠন ওরাই জানে যে এটা জাতীয় দল, ওদের সংগঠন কী হবে না হবে এটা আমার বলা ঠিক হবে না। তাবু রেজাল মহাইন প্রায় রাউন্ড প্রায় শেষ, প্রযুক্ত কিশোর দেববর্মন টিএসপি নি যে প্রার্থী বনজিৎ খানি রমন্যা খান ঐ অর অকম সাতাইকলাইও যেটা যেন প্রায় বিজেপি আইপিএফ টি জোট বসর কাঠাম বিশিকটাম রমৈশিক সামুটাং দ ও সামুটাং মানে বিশিং জন নুখা এলাকা উন্নয়নমূলক সামুটং বিভিন্ন আইন শৃঙ্খলাংটং সমাজের বিভিন্ন সামুটং আসলে আইপিএফ টি বিজেপি জোট কাহামখানি সামুখাই দো যেন তাবুক নুখা তিনি সারা ত্রিপুরা জনি কক সালিয়াং চিনি আমি কক সাকা আঙাশা খাই দো অর আইপিএফ তিনি সবচেয়ে কাহামনাই বুটনি ফলাফল কাহামনাই তাঙিমা সুথানে 2018 অর গবাং বুট বাই সিপিআইএম নি প্রার্থীন মেজেন অর নুকজাখা যেন অম অমটিন নুখা যে তাবুক যে কটাল কটাল সংগঠন আংটাই গেছে মনোমুচমানো
কাঠাল কাঠাল সংগঠন প্রতি চীন বড়রক বিশেষ করে আকৃষ্ট অমং থাকক আবন আইপিএফ চীন চেয়ারম্যান কারণ টাঙে হিমা চীন বড়ক অস্তিত্ব কক সারান থাকে অস্তিত্ব বিয়াং থানায় বিয়াং থাইয়া চীন বড়ক আব তাও হয়তো দিশা ঠিক খালাই মেয়া খোনা অমন তামগে খানাম হাই আবন অকন সানা নাই আং যে দিশা ঠিক নিয়ামন অমন যে যে রঙ তাল নুখানি কানা মসুং আ ফ রঙ সামুখে কানা মসুং ইয়া টাঙ্গে আব ও রঙ সাম কানা মসুং ইয়া বাগিন তিনি দীর্ঘ সত্তর বছর বই যে বঞ্চনা বিভিন্ন অন্যায় অবিচার সিনপুর যে খেলাই যাক আপন চিনি অস্তিত্ব ঘটে অস্তিত্ব নষ্ট মানে কারণ Wow.
हम लोग अनाउंसमेंट हो गया विक्ट्री का 10,600 शायद ऐसी करके ओवर 10,000 से हमारा विक्ट्री हुआ है. ऑलमोस्ट 80% वोट हमको ही मिला है. तो अभी क्या मैसेज देना? मेरा मैसेज है कि पूरा त्रिपुरा में वायलेंस नहीं होना चाहिए. हम लोग इलेक्शन जीत रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि हम लोग जाकर कहीं में गुंडागर्दी या मार तोड़ करें. जो वो लोग ने हम लोग के संग किया है वो हम लोग को नहीं करना चाहिए. हमें अपने IPFT के संग भी, अपने जनजाति मोर्चा के संग भी, गणमुक्ति परिषद के संग भी, कांग्रेस के संग भी बात करना चाहिए और इलेक्शन के बाद उनको भी अपने त्रिपुरा मोथा में लाना चाहिए. अगर हमको उन सबको हमको असल में थांचा चाहिए तो हमको एक दूसरे से झगड़ा नहीं करना चाहिए. प्यार से उनको हम लोग इलेक्शन के बाद भी बुलाएंगे और बोलेंगे त्रिपुरा मोथा में ज्वाइन करो, ये पार्टी आपका है. हम आपका पार्टी नहीं देखते हैं, हम आपका दफा देख कर चलते हैं. इसके लिए मैं अपने पूरे त्रिपुरा मोथा के वर्कर्स को, लीडर्स को बोल रहा हूँ, जो हमारे साथ हुआ है इलेक्शन के पहले वो हमको, क्योंकि आज हम जीत रहे, हमको उनके साथ नहीं करना चाहिए. एक नया रकम का पॉलिटिक्स करना चाहिए त्रिपुरा में, जहाँ में हम अब जिसको जो हारा है उनको भी मिठाई दे, उनको भी प्यार से अपने पार्टी में लाए. क्योंकि ढांचा तभी होगा जब जो लोग हमारे संग आज नहीं है वो कल हमारे संग आए और हमारे संग शांति से हम लोग एक संग ग्रेटर त्रिपुरालैंड का मूवमेंट शुरू करें. कितना त्रिपुरा मोथा में कितना सीट अभी अभी तक? अभी मैं निकला हूँ लेकिन मुझे खबर आ रहा है कि 19 से 20 सीट में हम लोग आगे, बाद में टैली शायद 21 से 22 भी हो सकता है, लेकिन हम अभी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी में आ रहे हैं. अभी अभी तक कहाँ कहाँ कोई बैलेंस हुआ है, क्या खबर मिला? मुझे अभी तो मैं अभी निकला हूँ अंदर से, मुझे मालूम नहीं, मेरा फ़ोन भी मेरे संग नहीं है, मुझे जाकर फ़ोन देखना पड़ेगा, उसके बाद मैं बता सकता हूँ. सर CM कौन बने? आप अगर आपके पास कोई और का नाम है तो बोल दीजिए, क्योंकि जब तक जहाँ तक मैं देख रहा हूँ मैं ही शुरू से अपना नाम लगाकर मैं गया हूँ CM के कैंडिडेट के लिए. तो अगर कोई और नाम आता है तो आप लोग सजेस्ट कर दीजिए, लेकिन मैं तो हमने तो शुरू से क्लियर कहा था कि CM का फेस एक ही है, वो मैं हूँ. BJP ने CM का फेस नहीं दिखाया था, CPM का जो था वो पहला था और कांग्रेस का भी नहीं था, IPFT का भी CM फेस, शायद दोनों हार चुके हैं इलेक्शन. आपका कार्यक्रम क्या होगा वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, मैं अपने वर्कर्स को पहले बताऊंगा, उसके बाद मैं पूरे मीडिया को बताऊंगा. क्या आपका काम? मेरा काम है कि मैं वायलेंस नहीं चाहता, मैं अपील करता हूँ सबको शांति रखिए,
हम इलेक्शन में हार जीत होता है इसका ये मतलब नहीं, जो हारा है उनके ऊपर कोई अटैक हो आक्रमण हो, इसके लिए मैंने सबको कहा है कि शांति रखें और शांत से काम करें। और मैं मीडिया को बोलना चाहता हूँ कि आप लोग फैक्ट्स में न्यूज़ दीजिए, कुछ मीडियाज ऐसे हैं जो फैक्ट्स में न्यूज़ नहीं देते। जो कल आप बोल रहे हैं, आप ही के चैनल ने कहा था कि प्रॉब्लम मैंने शुरू की, इसके लिए मैं आपको बोल हम आपके घर में आ रहे हैं, हम उन्हीं का घर में जा रहे हैं। आपका में अभी हम उनको बोल रहे हैं कि शांति रखो, हम लोग इलेक्शन जीते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि हम लोग पूरा त्रिपुरा में जीत रहा है।
लेकिन लेकिन एक जीत से कुछ नहीं होगा, ढांचा रखना है। इसके लिए मेरा अपील है, आईपीएफटी का जो भी आदमी लोग है, बीजेपी का है, सीपीएम का है, कांग्रेस का है, उनके ऑफिस में, उनके घर में आप लोग अटैक मत करो। वो लोग भी तिपरा सा है, एक टाइम आप लोग सब था एक पार्टी में, थानचा के लिए आया है। अगर थानचा रखना है तो ये इलेक्शन के बाद बुबाकरा उनको भी तिपरा मोथा में लाएगा, ठीक है। अगर आप लोग ने उनका ऑफिस तोड़ा, उनका घर में मारा, तो थानचा नहीं होगा, ठीक है। तो मेरा अपील है, सुनो, मेरा अपील है सबको, पुइला जाति उलोबो जाति करो। कोई भी तिपरासा, कोई भी बंगाली, कोई भी मुसलमान का घर में कुछ नहीं होगा। आप लोग आराम से जाओ, 12 तारीख को यहाँ में विजय मिशिल होगा, हम खुद आ रहे हैं। अभी बहुत जगह में जाना है, जहाँ में रिजल्ट नहीं आया है, आप लोग यहाँ में रहो और सुनो। आप लोग गणेश का रिजल्ट आने वाला है पेकार जला से, ठीक है। शांति से रहो, जब उसका रिजल्ट आएगा, जो बुबाकरा का मैसेज है वही गणेश का लिए भी मैसेज है, ठीक है। यहाँ में तकर जला, जन्मेजय नगर, पेकार जला, जम्पुई जला में, खुमलुंग में तिपरासा के संग झगड़ा नहीं करेगा। हम लोग डिसिप्लिन रखेगा और कोई भी विपक्ष पार्टी का किसी को भी अटैक नहीं करेगा, क्योंकि वो लोग भी तिपरासा, हम लोग भी तिपरासा। अभी असेंबली इलेक्शन में सबको लेके, उनको भी लेके हम लोग को थानचा करके ग्रेटर तिपरा लैंड चाहिए। आप लोग एक दूसरे से मत झगड़ा करो, 70 साल से ये हो रहा है, हम लोग ऐसा नहीं करेगा। पूरा इंडिया देखेगा कि तिपरासा लोग चुआ कितना पीने से नहीं होगा रे। देखो, तिपरासा का थानचा चाहिए, पार्टी का थानचा नहीं। तो आप लोग तिपरासा के ऊपर अटैक मत करो, प्लीज शांति रखो। हम गारंटी ले रहा है पुलिस से कि आप लोग कुछ नहीं करेगा। तो बुबाकरा का भी नाक और सम्मान रखो, ठीक है। यहाँ भी उनका गुरुई है, यहाँ में हम लोग का गुरुई है, उमा है, हम आपको बोल रहे हैं। आप लोग भी डिसिप्लिन रख के सबको बोलो, ठंडा रखो, ठीक है। अभी माला दे, long live
तमने हिंकाई जे चीनी थानचानी मारिव महाराष्ट्र नासिक चीनी बर तबुक चीनी अति प्रसारक खाकाम बर महाराष्ट्र नासिक महाराष्ट्र विशिंगी थानजाकनी बगे चीनी बर तबुक बर बार नासिंगजाक महाराष्ट्र से अब प्रूफ खाई तमने हिंकाई महाराष्ट्र जे महाराष्ट्र जे पार्टी असुद जरा कम चीनी कब तीब्रा सारक आं विश्वास महाराष्ट्र बल्कि विश्वास दंगने बगे अब सकसेस खाई हाई को खाई मानिया आं अब बगे जत् जे त्रिपुरा तीब्रा सारक गुमथ बारक चीनी दफाने बारक कब चीनी बारे खाबाय खाबाय मांगबाय बल्कि हम जगह समतन खाई अब प्रमाण दिन आं अपेक जन्मजीगर तीब्रा मथाने महाराष्ट्र लगे संगे महाराष्ट्र सेंकरा सामान सूझ आं विश्वास कर महाराष्ट्र बने बगे तीन जो प्रेस मीट ने मीडिया रंग विचिंग कैसे कौन तना जत् तीब्रा तीब्रा सारक न बैनी बरक बै बैनी दफा बै अनेक किस वालय सुखलाई खिले मे जे चीन बोबागारा न एटेक खाने चेस्ट खाने पर बोबागर आज क्रिया दफानी बगे जाते खाई बोबागरा आनी खाकुपुर बने बगे आं तीन कहना जरा जे सारा त्रिपुरा तीब्रा सारक हेक विशेष आंजे केन्द्र बसाओ ओ केन्द्र आनी जत् भोटार्स रखन हेक जत् पब्लिक आनी कहीं जत् मान सक और श्रृंखल पब्लिक न हमज रुनानी अवश्य चीनी खत्ब खाक हम बै बने यहाँ अवश्य चीनी खत्ब बने बगे आं तीन नंगने विशिंग कहीं मैं जत् पब्लिक अनेक किस बी किस प्रब्लेम खाई दंग नु जत् मानस सेफ खाने रक्षा खाने चेस्टा खाई अब हाई के आं नरक विशिंगी कौन जत् मीडिया रक नरक अब विशिंग चिंती प्रसाद जत् किस मीडिया ने विशिंग अब बगे तीन जे ओ मीडिया तंगना चीनी विशेष जरा जे चीनी तीब्रा चेनेल नरक नाम बल्कि हम बैरवि आं एस अताबुक और जगह ने खरक से खाका हम खाई खाकाम